क्या आप अपनी बड़ी फैमिली के लिए एक रिलायबल और हाई कैपेसिटी वाली वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? एलजी की यह फुली ऑटोमेटिक टॉप लोड मशीन शानदार स्मार्ट इन्वर्टर मोटर, बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी और जबरदस्त परफॉर्मेंस का एक बेजोड़ कॉम्बिनेशन है। यह आपके कपड़े धोने के काम को बेहद आसान बना देगी। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम डिजाइन एंड हाई कैपेसिटी। ये मशीन एक बेहद आकर्षक मिडिल ब्लैक फिनिश में आती है, जो आपके घर के इंटीरियर को एक प्रीमियम लुक देती है। इसकी 12 kg कैपेसिटी 6 से 8 मेंबर्स वाली लार्ज फैमिलीज के भारी कपड़ों के लिए एकदम परफेक्ट है। इसके फ्रंट पैनल पर मौजूद 5 स्टार एनर्जी रेटिंग ये सुनिश्चित करती है कि डेली यूज में आपकी इलेक्ट्रिसिटी और पानी की भारी बचत हो। इसका फ्री स्टैंडिंग डिजाइन और मजबूत बिल्ड क्वालिटी इसे लंबे समय तक सेफ रखते हैं, जिससे आपको सालों साल बेहतरीन सर्विस मिलती है। टॉप लोड एक्सेस एंड स्मार्ट कंट्रोल्स। इस वॉशिंग मशीन में टॉप लोड एक्सेस दिया गया है, जिससे भारी कपड़े डालते समय आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसके टॉप पैनल पर एक एडवांस टच कंट्रोल सिस्टम मौजूद है, जो 8 अलग अलग वॉश प्रोग्राम्स को ऑपरेट करना बेहद आसान बनाता है। आप अपने कपड़ों के फैब्रिक के अनुसार नॉर्मल या हैवी ड्यूटी साइकिल आराम से चुन सकते हैं। इसका चौड़ा ट्रांसपेरेंट लिड वॉशिंग प्रोसेस को मॉनिटर करने में मदद करता है और बेहतरीन सेफ्टी भी प्रदान करता है। इसका यूजर फ्रेंडली इंटरफेस घर के किसी भी मेंबर के लिए यूज करना बहुत ही सिंपल है। स्टेनलेस स्टील ड्रम एंड इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। कपड़ों की डीप क्लीनिंग के लिए इसके अंदर एक हाई क्वालिटी स्टेनलेस स्टील ड्रम दिया गया है, जो जंग से कम्प्लीटली सेफ रहता है और कपड़ों को डैमेज से बचाता है। इसमें मौजूद पावरफुल पल्सेट पानी का तेज बहाव बनाकर जिद्दी गंदगी को आसानी से बाहर निकालता है। इसके अलावा इसकी एडवांस्ड स्मार्ट इन्वर्टर मोटर परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज करती है, जिससे आपको एकदम साइलेंट और एफिशिएंट वॉश मिलती है। एलजी अपनी इस पावरफुल मोटर पर 10 साल की वारंटी देता है, जो बेहतरीन ड्यूरेबिलिटी का भरोसा है। यह टेक्नोलॉजी कपड़ों के रंग और टेक्सचर को हमेशा मेंटेन रखती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।